इस वीडियो में जानेंगे कि VRF या VRV AC का वैक्यूम कैसे करते हैं। यह ब्लू स्टार का VRF आउटडोर है। इसमें हम गेज से वैक्यूम लगाए हैं। आप चाहे तो बिना गेज के भी लगा सकते हैं। हम गेज इसलिए लगाए हैं, यदि लाइट कट जाती है तो हम गेज से वैक्यूम होल्ड कर सकते हैं। यदि आपको प्रॉपर लाइट मिल रही है तो बिना गेज के भी लगा सकते हैं। जैसे कि देख रहे हैं कि हम चार्जिंग लाइन की जगह 1/4 कॉपर पाइप से वैक्यूम लगाए हैं। इससे 1% का भी लीकेज की संभावना नहीं रहती है। बाकी आपको यदि चार्जिंग लाइन सही है तो आप चार्जिंग लाइन से भी वैक्यूम कर सकते हैं। यह हमारा माइक्रो 768 आ गया है। यदि जैसे ही 500 से नीचे आएगा हम गैस चार्ज कर सकते हैं। उसके ऊपर भी कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर कंपनियां नहीं मानती है, इसलिए 500 से नीचे गैस डालते हैं।